بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين ثم أما بعد ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی کبریائی اللہ رب العالمین مالک الملک ذوالجلال والاکرام کے لیے ہیں جو ہر چیز کا خالق ہے مالک ہے رازق ہے تمام کائنات کے اکیلا تدبیر کرنے والا چلانے والا رب العالمین ہے جس کے پیارے نام اور اعلیٰ صفات ہیں جو اس نے کتاب و سنت میں ذکر کیے ہیں ہم ان پر ایمان لاتے ہیں کسی کو اس کا شریک نہیں کرتے نہ ہی اس کے ناموں کا نہ صفات کا نہ ذات کا انکار کرتے ہیں اور نہ ہی اس کی عبادت میں کسی کو شریک کرتے ہیں جب اللہ رب العالمین ہے اور جی کے جو پیارے نام اور اعلیٰ صفات ہے تو وہ اکیلا عبادت کے لائق ہیں اور لا الہ الا اللہ کلمہ توحید کا یہی معنی ہے جس کے لیے انسانوں اور جنوں کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور انبیاء رسول علیہم الصلاۃ والسلام کو بھیجا تو یہ وہ توحید ہے کہ جس کے بارے میں سب سے پہلے سوال ہونا ہے اگر یہ صحیح ہے تو تمام دیگر اعمال اللہ تعالیٰ کے یہاں قابل قبول ہو سکتے ہیں اگر اسی میں بگاڑ اور خرابی ہو تو جتنے چاہے نیک اعمال کے انبار لگا لیں وہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں قبول نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کوئی بھی چھوٹی بڑی مخلوق شریک نہیں چاہے وہ چاند سورج یا مظاہر کائنات میں سے کوئی بھی چیز ہو یا چاہے وہ اللہ تعالیٰ کی نیک اور پرگزیدہ ہستیاں انبیاء اولیاء صالحین کیوں نہ ہو ان میں سے کوئی اللہ تعالیٰ کی عبادت میں شریک نہیں جس طرح اس کی ذات میں شریک نہیں ان تمام انبیاء رسول نے یہی اللہ تعالیٰ کی توحید کی جانب دعوت دی عبادت کرنی ہے صرف اللہ کی اور کس کے طریقے کے مطابق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق یہ ہے کتاب و سنت کو جو ہے نازل کرنے کا معنی اللہ تعالیٰ کے بے شمار درود و سلام ہوں تمام انبیاء رسول پر خصوصاً ان میں سب سے آخری اور افضل خاتم النبیین ہمارے اور آپ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اور آپ کے جتنے بھی صحابہ کرام ہیں ان پر اور جنہوں نے اچھے طریقے سے ان کی پیروی کی تا قیامت ان تمام پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں۔ جیسا کہ درس کا عنوان کچھ ساتھیوں کو ہم نے ذکر کیا تھا کہ جو دین کا علم ہے جو کتنا ضروری ہے جو آپ کے کھانے پینے سے زیادہ ضروری ہے جس کے ذریعے سے آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کر سکتے ہیں صحیح طریقے سے اور اپنے اس دنیا سے جانے کے بعد اور اس دنیا میں بھی نجات کا سامان آپ کر سکتے ہیں تو اس کے لیے بہت سی چیزیں کرنی پڑتی ہیں انسان کو محنت کرنی پڑتی ہے سیکھنا پڑتا ہے راتوں کو جاگنا بھی پڑتا ہے اس کو مال بھی خرچ کرنا پڑتا ہے ان میں سے ایک اہم چیز ہے کہ اسے سفر بھی کرنا پڑتا ہے ایک شہر سے دوسرے شہر ایک علاقے سے دوسرے علاقے تمام جو ہے صحابہ کرام دور کے بعد انبیاء کرام جو ہے اپنے وطن چھوڑ جاتے تھے اللہ کی رضا کے لیے کفار مشرکین نافرمان لوگ بات نہیں سنتے تھے نکال دیتے تھے ان پر ظلم کرتے تھے ان کو برے برے القاب دیتے تھے تو اپنے علاقہ چھوڑ کے دوسرے علاقے ان کو جانا پڑتا تھا اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اسی طرح طلب علم کے لیے ایک ایک حدیث کو حاصل کرنے کے لیے صحابہ کرام لمبے لمبے جو ہے سفر کیا کرتے تھے اور دوسری بات یہ کہ ایک دوسرے کی زیارت کرنا ملنا اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے بھائی مسلمان بھائیوں کا بہنوں کا ایک دوسرے سے ملنا جلنا پیار محبت سے رہنا یہ بھی آپ کے ایمان کا حصہ ہے کہ آپ خود تو ایمان والے ہیں دوسرے بھی آپ کو پرواہ نہیں نہ آپ ملتے ہیں نہ پوچھتے ہیں ایسا نہیں ہو سکتا ہے مومن تو ایک جو ہے دیوار کی طرح ہوتے ہیں جس کی ایک اینٹ دوسرے کو مضبوط کرتی ہے اور ایک جسم کی طرح ہوتے ہیں اگر ایک کو تکلیف ہو تو اس سارا جسم جو ہے بخار اور تکلیف میں نہیں سو سکتا ہے جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود مثال دی جو مومنوں کی مثال یہ ہے تو ان دو اہم جو نکات ہیں اس پر انشاءاللہ ہم آج بات کریں گے ساتھ میں شروع میں ہی میں آپ کو بتا دوں یہ اس لیے بھی تاکہ ہماری ابھی ایک اسلام آباد میں اللہ تعالیٰ اسلام آباد اور جتنے بھی اسلامی ممالک اور شہر ہیں ان میں توحید و سنت کا بول بالا کرے منہج سلف صالحین صحابہ کرام کا جو طریقہ ہے اس کو پھلنے پھولنے کی اللہ تعالیٰ توفیق دے اس کو سمجھ کے آگے پھیلانے کی اور جو بھی گمراہیاں ہیں بری چیزیں ہیں برے عقائد ہیں نظریات ہیں برے اعمال ہیں ان سے بچنے کی ہمیں بھی توفیق دے اور دوسروں کو بچانے کی بھی توفیق عطا فرمائے تو وہاں جو ہے انشاءاللہ کانفرنس ہوگی 16, 17 اور 18 ستمبر میں
जहाँ जो है हमारे साथी जो है अबू खदीजा भाई, इसी तरीके से बाहर से दूसरे जो है असातिज़ा है वो भी तशरीफ लाएंगे, और वहाँ के जो मकामी हैं मैं हूँ या ज़ुबैर भाई, हमारे भी दुरूस होंगे। तो आप साथियों से गुजारिश है कि आप इसके फजाइल भी सुनेंगे, कितनी फजीलत है इसके लिए, आप जो है आपको शायद माल भी खर्च करना पड़े, अपनी तवानाइयां भी लगानी पड़े, थोड़ी सी थकन भी बर्दाश्त करनी पड़े, हर चीज पर आपको अजर सवाब मिलेगा। ये तो अल्लाह के रास्ते में जिहाद है, जिस तरह कुरान मजीद में भी है कि जो जिहाद में निकलते हैं किसी वादी से भी गुजरते हैं जिससे काफिरों को गुस्सा है उनको अजर सवाब दिया जाता है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि वो जो मुजाहिद होता है अल्लाह के रास्ते में निकलता है हर कदम पे अजर सवाब तो है ही है, वो अपना घोड़ा तैयार करता है, जो घोड़ा कुछ खाता है अपना फुजला भी खारिज करता है गोबर वगैरह, उस सबका उसको अजर सवाब मिलता है बंदे को। तो जो अल्लाह के राह में निकलता है उसके तो अलग फजाइल है, तलब इल्म के लिए जन्नत का रास्ता उसके लिए आसान बना दिया जाता है। तो ये कुछ अहदीस हैं जो कि रियाज़ुल सालिहीन इमाम नववी रहमतुल्लाह की मशहूर किताब है, उसमें से कुछ अहदीस हम जिक्र करेंगे और उस पर जो है जिस कदर हो सका अल्लामा इब्ने बाज़ रहमतुल्लाह जो सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म थे उनकी शर्म में से हम पढ़ेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। सबसे पहले सूरतुल कहफ में मशहूर वाकया है कि मूसा अलैहिस्सलाम जो है खिज़िर अलैहिस्सलाम के पास गए। इसमें दोनों चीजों का जिक्र है, एक तो इल्म की तलाश में सफर करना और दूसरा जो है नेक और अच्छे लोगों से मिलना, जाकर जो अच्छे वाले फजीलत वाले लोग हैं मोमिन लोग हैं उनसे मिलना अल्लाह ताला की रजा के लिए। तो इमाम नबी शुरू में ही लाए हैं, अल्लाह ताला का फरमान है क़ाल मूसा ली फताहू, और याद करो जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने जो नौजवान के साथी थे उनसे कहा जिनको वो साथ लेके निकले थे, ला अब्रहु हत्ता अब्लुगा मजमल बहरैन, मैं नहीं रुकूंगा जब तक दो समंदर जहां एक जगह जमा हो जाते हैं उस जगह तक नहीं पहुंच जाऊं, क्योंकि अल्लाह ने बताया था एक मजमे में आपने ऐलान किया। आपने कहा, किसी ने पूछा मूसा अलैहिस्सलाम से, सही हदीस है बुखारी, कि आपसे बड़ा भी कोई आलिम है, हालांकि आप इतने फजीलत वाले नबी उलुल अज़म पैगंबर करीमुल्लाह अल्लाह ताला कलाम आपसे करने वाला, कहा मुझे नहीं मालूम कि मुझसे ज्यादा कोई इल्म रखने वाले, मुझ पर तो अल्लाह ताला की तरफ से वही आती है। तो अल्लाह ताला ने बतलाया फिर वही के जरिए, आपसे भी ज्यादा बात चीजों का इल्म रखने वाले मेरा एक बंदा है जो तुम्हें वामा मिलेगा, जो खिज़र अलैहिस्सलाम थे। तो कहा मैं चलता रहूंगा यहां तक पे दो समंदर की जगह ना पहुंचाऊ, औ अम्द याकुबा, यहां मैं मुद्दतों चलता रहूं फिर भी चलता रहूंगा। किस लिए? इस इल्म को हासिल करने के लिए। इसमें क्या सबक है हमारे लिए? छोटा सा हम फासला देखते हैं, इतने हजार किलोमीटर है एक शहर से दूसरे शहर, इतना फासला है, इतना खर्चा, इतना परेशानी है, लेकिन वो उन्होंने कहा औ अम्द याकुबा, चाहे मुझे मुद्दतों ही क्यों ना चलना पड़े मैं तलब इल्म के लिए जाऊंगा। हालांकि वो अल्लाह ताला के नबी थे, रसूल थे। फलम्मा बलगा, जब वो दोनों पहुंचे, मजमा बैनिहिमा, दो जो है समुंदर के मिलने की जो जगह थी बाहर के, वहां जब पहुंच गए, नसिया हुतहुमा, उन्होंने एक मछली रखी थी खाने के लिए तल करके, हम रास्ते में जब भूख हो जाएगी भूख लगेगी तो खाएंगे, तो वो उसको भूल गए। फत्तखादा सबीला फिल बहरि सरवा, वो मछली जो एक सुरंग की तरह समंदर के अंदर रास्ता बना के खुद ही जिंदा होकर चले गई, जो एक अजीब बात थी। फलम्मा जावदा, जब वो दोनों आगे निकल गए वहां से, कौल अली फताह, उन्होंने वो जो नौजवान साथी थे मूसा अलैहिस्सलाम के, कहा आतीना गदा आना, हमने जो दोपहर का खाना साथ उठाया था वो दो, भूख लगी है, लकद लकीना मिन सफरिना हाजा नसबा, हमें इस सफर में बहुत थकन हुई। इससे क्या मालूम है, सफर में आपको थकन भी होगी लेकिन आप तलब इल्म के लिए हिम्मत नहीं हारनी है। قال ارايت اذا وين الى الصخره, और उन्हें याद आया कि आपको याद है कि जब हम उस चट्टान के पास रुके थे, فاني نسيت الحوت, मैं मछली को भूल गया वहां पर, हुआ क्या था, वमा अंसानी हूँ इल्ला शैतान वा नफ़कुरा, मुझे शैतान ने ही बुला दिया ये चीज कि मैं आपके सामने जिक्र करता, ये कुछ हुआ था कि वत्तखादा सबीलहू फिल बहरि आजबा, वो तो अजीब तरीके से सुरंग बनाकर मछली जिंदा होकर समंदर पानी के अंदर चले गई थी, मैं आपको बताना भूल गया। और मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा قال ذلك ما كنا نبغي, यही चीज तो हमें तलाश करनी थी कि इधर मुझे वो बंदा मिलना है, तुमने क्यों नहीं बताया पहले। فارتد على اثارهما قصصا, तो वो दोनों फिर वापस से अपने पैरों के निशान देखते हुए जहां से हम छोड़कर आए थे मछली वहां पे वापस गए कि वहां पर हम मिले। तो फिर वहां पर उनको वो बंदा मिला कि फवाजा था, उन दोनों को कौन मिला, आबदम मिन इबादिना, हमारे बंदों में से एक बंदा मिला, आतैनाहु रहमतम मिन इंदिना, जिसे हमने अपनी तरफ से रहमत दी थी, वो अल्लमनाहु मिन लदुन्ना इल्मा, अपनी तरफ से इल्म सिखाया था। तो इल्म के सफर के लिए या नेक लोगों से मिलने के लिए जिनके पास इल्म है सफर करने के लिए ही अहमियत है कि इसलिए वो गए थे उनके पास कि इल्म की वजह से। और अलहू मूसा,
तो मूसा अलैहि सलाम ने भी कहा हल अत्तबिउका, क्या मैं आपके साथ चलूं, जहां जहां आप जाए मैं आपके साथ चलूं, मुश्किलें बर्दाश्त करूं, किस वजह से? आला अंतु अल्लिमनी मिम्मा उल्लिमता रुश्दा, अल्लाह ने जो रुश्द व हिदायत की चीजें आपको सिखलाई हैं, जो रहनुमाई दी है अल्लाह ताला की तरफ से आपके अधीन है, आप वो मुझे भी सिखाएं। तो इसी गर्ज के लिए आपने सफर किया। इसी तरह अल्लाह ताला का फरमान है सूरतुल काफ में ही कि वस्बिर नफ्सक मअ अल्लज़ीना यदउना रब्बहुम बिलगदाति वल अशिय्यि युरीदुना वजहा, अपने आप को जोड़े रखो, सबर करो, इसमें थोड़ी मुशक्कत होगी, इसमें थोड़ा आपका वक्त जाएगा, शायद आपको उकताहट भी हो, लेकिन किन के साथ? जो अपने रब को सुबह शाम पुकारते हैं, यानी नेक लोग हैं, युरीदुना वजहा, सिर्फ अल्लाह का चेहरा वो चाहते हैं, अल्लाह की जन्नत चाहते हैं, अल्लाह के चेहरे का दीदार चाहते हैं वो लोग, उनके और कोई नियत नहीं है, तो उनके साथ आप बैठे रहें, वो अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, भी अल्लाह ताला का जिक्र करें, इससे भी मालूम हुआ कि नेक लोगों की मजालिस में जाना बैठना ये एक अजीम कामों में से एक काम है जो इंसान को करना चाहिए। अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, फरमाते हैं कि क़ाला अबू बकर लिउमर, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु को कहा, बाद वफात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफात के बाद कहा कि जब आप नहीं थे, इन तारिक बिना इला उम्म ऐमना रज़ियल्लाहु अन्हा, क्या आओ हम दोनों चलते हैं उम्म ऐमन जो खातून है उनके पास चलते हैं, नज़ूरुहा कमा काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़ूरुहा, उनको जाके मिलते हैं, उनकी ज़ियारत करते हैं, जिस तरह खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी जाके मिलते थे, ज़ियारत करते थे, वो नेक मोमिना खातून थी, उन्होंने तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की थी बचपन में, छोटी उम्र में आपकी जो आपके वालिद तो पहले ही वफात पा चुके थे, वारदात ही सिर्फ, तो इन्होंने भी बचपन में आपको पाला था, तो माँ की तरह उनको माँ पुकारते भी थे, उनके साथ उनके पास जाते थे, मिलते थे और शफकत करते थे। फलम्मा इंतहाया इलैहा, जब वो दोनों उनके पास पहुंच गए वक़्त, तो वो रोने लगी, तो कहा कि माँ युबकी की, आप क्यों रोई हैं? अमा तअलमीन अन्ना मा इंदल्लाह खैरुल रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपको नहीं पता कि जो कुछ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह ताला के पास है चले जाने के बाद, वो तो ज्यादा बेहतर है दुनिया से, वो तो ज्यादा अच्छी जगह चले गए, जन्नत की नेमतों में चले गए, वो तो ज्यादा बुलंद दर्जे पे चले गए, गम करने की क्या बात है? इसमें उन लोगों का भी रहते हैं जो इतने गलत अकीदा रखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज भी दुनियावी हयात की तरह यहाँ मौजूद है, जिंदा है, हाजिर नाजिर। वो दुनिया तो कमतर चीज है अल्लाह ताला के नजीर, एक मच्छर के पर जैसी हैसियत नहीं है, नहीं घटिया चीज है, आखिरत हमेशा बाकी रहने वाली है, उसी के लिए तो सारी कोशिशें और मेहनतें करें, और फिर उसको छोड़ के जो है दुनिया तुम्हारी इस बेकार और घटिया दुनिया में क्यों आएंगे, किस काम के लिए आएंगे? दीन मुकम्मल नहीं हुआ, हो गया है तो फिर दीन मुकम्मल करने तो नहीं आएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो दीन मुकम्मल करके सहाबा को गवाह किया सबको हज्जतुल विदा में, क्या मैंने अल्लाह ने जो कहा था मैं पैगाम पहुंचा दिया है पूरा? सबने कहा आपने पहुंचा दिया है, वरना तो कुरान में क्या है कि वाइल लम तफअल फमा बल्लगता रिसालता, ए नबी जो कुछ हमने आपको वही किया आपको सारे का सारा बताना है, कुछ नहीं छुपाना है, अगर आपने ऐसा नहीं किया तो रिसालत का हक अदा नहीं किया। तो हमारा ये ईमान है कि आपने पूरा हक अदा किया और सहाबा को गवाह किया और सबने कहा हाँ आपने पैगाम पहुंचा दिया है, अल्लाहुम्मा फशहद, आपने अल्लाह ताला को गवाह किया इस बात पर कि अल्लाह तो गवाह रहे कि मैंने पैगाम पहुंचा दिया है, तो दीन में तो कोई चीज बाकी नहीं कि जिसके लिए आपको आना पड़े। हाँ दूसरी चीज लोग कहें कि हमें जो है जरूरियात हैं, हाजत रवाई, मुश्किल कोशाई, बारिश करने, बारिश रोकने, औलाद देने, ये सारे काम किसके हैं करने के? ये तो अल्लाह ताला के काम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के काम करने के लिए आप क्यों आएंगे? अल्लाह ताला काफी है इन काम करने के लिए, अल्लाह ताला की रबूबियत की सिफात है, ना कि ये नबूवत और रिसालत की या किसी के वली की विलायत की सिफात है, उनका ये काम नहीं है, उसके लिए वो क्यों आएंगे इस दुनिया में? अल्लाह ताला अल्हय्युल कय्यूम में हमेशा जिंदा रहने वाला है, जिसे ना नींद आती है ना ऊंग आती है, उसे आप पुकारें, उससे दुआ करें, यही तो अकीदा है। जिस तरह यहाँ अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु का जिक्र है, जो पहले खलीफा राशिद हैं, सबसे ज्यादा इल्म वाले हैं उम्मत में और सबसे ज्यादा फजीलत वाले हैं, उनका भी यही अकीदा था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए, वफात हो गई, तो उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु वो भी जज्बाती हो गए थे, जज्बाती लगाव मोहब्बत की वजह से, उन्होंने कहा जिसने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए दुनिया से जा चुके हैं, मैं उसकी गर्दन उड़ा दूंगा, यानी वो ये समझे कि सही बात नहीं, उस्ताखी है और ये उसके आपके शायान शान ये नहीं हो सकता है, हालांकि वो जज्बात में ऐसी बात कह रहे थे। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु जो पूरे इल्म वाले थे, उन्होंने मिंबर पे चढ़ के खुतबा दिया और अल्लाह ताला की आयतें पढ़ी जो अल्लाह ताला ने ही कुरान मजीद में नाजिल की, जैसे सूरह आले इमरान फरमाया वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल कद खलत मिन क़ब्लिही रुसुल, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो एक रसूल थे, जिस तरह आपसे पहले भी रसूल गुजरे हैं,
ईसा मूसा और कितने रसूल पहले गुजरे हैं। अफा इमात है, अगर आपको आपकी वफात हो जाए और कुतिला या आप शहीद कर दिए जाए, मुशरिकीन आपके खिलाफ जिहाद करते थे, अगर ये दोनों चीज हो जाए क्या तुम दीन से फिर जाओगे? अफा इमाता और कुतिलन खलक तुम्हारे अकाबिकुम, क्या दीन छोड़ दोगे? यानी दीन इस्लाम सिर्फ उस वक्त था, उस वक्त तक था जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात है, जिंदा है, मौजूद है तुम्हारे जगह। जब वो चले जाएंगे इस दीन की इमारत तुम्हें सौंप के, फिर दीन भी छोड़ दो, बस उन्हीं के साथ था। इस तरह तो नहीं था। ओमैन कली वाला की वही होगा, और अगर कोई छोड़ भी देगा दीन इस वजह से, फले ही अदूर अल्लाह चाहिए, अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, अपना ही नुकसान करता है दुनिया और आखिरत का, अपना ही नुकसान करता है। तो दीन किसी हस्ती के साथ जुड़ा हुआ नहीं है कि वो अगर जब तक मौजूद है दुनिया में तो मौजूद है। दीन इस्लाम तो ताक़यामत बाकी रहने वाला है, अल्लाह ताला ने मुकम्मल कर दिया और अल्लाह ताला खुद इसका महाफिज है, और आगे ऐसे बंदे पैदा कर दिए जो आगे इस दीन को, किताब व सुन्नत को सीने से सीने आगे पहुंचाते रहते हैं अपने इल्म के जरिए, अपने अमल के जरिए। और ये जो दीन की तालीम हासिल करना, उसके लिए सफर करना, ये भी उसका एक जरिया है। इसके जरिए से तो दीन को बचाया गया। तो ये एक जरूरी बात बीच में आ गई थी जो अकीदे की इस्लाह के लिए बहुत जरूरी थी। तो कहा आप क्यों रो रही हैं जब आप जानती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के पास गए तो आपको ज्यादा बेहतर चीज यहाँ से मिली है, तो खुश हो जाओ। तो फरमाया मैं इस वजह से नहीं रो रही हूँ, मुझे भी पता है कि आप जो है ज्यादा अच्छी जगह चले गए इससे, जो अल्लाह ने आपसे वादा किया था, मकाम महमूद मिलेगा, क्या उसमें आपको जन्नत के आला दर्जात, मकाम वसीला और क्या कुछ नहीं मिलेगा, शफात अजमा आपको मिलेगी जो किसी और को नहीं मिलेगा, सब उस पर फख्र करेंगे अंबिया इकराम भी। तो फिर क्यों रो रही है? मैं इसलिए रो रही हूँ कद इनकता मिन समा, के वही जो है आसमान से आना बंद हो गई, क्योंकि वही अल्लाह ताला की तरफ से किसके ऊपर आती है? सिर्फ रसूल के ऊपर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आप जो है दुनिया जा चुके, आप वही तो नहीं आएगी, आप दीन मुकम्मल हो गया, उसके ऊपर अमल करो, उसमें कमी ज्यादती ना करो। तो उनकी ये बात सुन के वो दोनों भी जज्बाती हो गए, वो सब मिलके जो है फिर रोने लगे। फजा आला यब कियानी माह, उनके साथ वो भी रोने लगे, यानी उनपे वारफ्तगी तारी हो गई इस वजह से सुनकर। सही मुस्लिम की रवायत है। इसमें दलील क्या है? देखें, नेक लोग चाहे मर्द हो या औरत, उनके पास वो मिलने गए, जिससे इनके जो है इनके तकवा में, इनके आखिरत की याद में इजाफा हुआ, उससे फायदा हुआ, उनको अल्लाह की मोहब्बत में इजाफा हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ताजा हो गई, जिससे वो रो पड़े। सिर अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अन्ना रजुलन ज़ारा अखन लहू फी क़रियतिन उख़रा, एक शख्स जो है किसी दूसरी बस्ती में अपने किसी मुसलमान भाई से मिलने जा रहा था, मोमिन भाई से, कोई उनका रिश्ता नहीं है, सिर्फ दीन के रिश्ते की वजह से। ये तो इस्लाम का सबसे आला कड़ा है, अल्लाह के लिए मोहब्बत करना, उसी के लिए दुश्मनी करना, दोस्ती और दुश्मनी, अलवला और बरा का जो अकीदा है, अलहुब्बु फिल्लाह वलबुग्ज़ु फिल्लाह, ये तो इस्लाम का सबसे मजबूत जो है लेवल है एक बंदे का। मन आदा लिल्लाह ववाला लिल्लाह, जिसने अल्लाह के लिए दोस्ती की उसी के लिए दुश्मनी की, वहब्बा लिल्लाह वअबग़ज़ा लिल्लाह, अल्लाह के लिए ही किसी से मोहब्बत की, अल्लाह के लिए कि वो अल्लाह उसके रसूल का दुश्मन है उससे नफरत की, चाहे उसके करीबी रिश्तेदार ही क्यों ना हो। फ़क़द इस्तकमल ईमान, उसने अपना ईमान मुकम्मल किया। कुरान मजीद में भी जिक्र है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके साथियों में बेहतरीन नमूना है, अपने बाप को भी कह दिया, अपनी कौम को भी, हम तुमसे बेदार हैं जब तक एक अल्लाह पर ईमान नहीं लेकर आते। तो रिश्ते नातों से भी ज्यादा अलग है। अल्लाह ताला फरमाता है ला तजीदु कौमन युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, आपको ऐसी कौम नहीं पाएंगे अल्लाह और आखिरत पर ईमान भी रखती है, फिर जो है वो ऐसे लोगों से मोहब्बत करें, युवादून मन हाद अल्लाह व रसूल, ऐसे लोगों से मोहब्बत करें जो अल्लाह उसके रसूल के दुश्मन है। एक तरफ ईमान आखिरत का दावा है और फिर उनसे दोस्ती और मोहब्बत भी है, तो ये हो नहीं सकता। यहाँ तो ये मसला है इसके ईमान में, या फिर ये उनसे दोस्ती नहीं कर सकता है। कौन लोग? दूर के लोग, वलो का ना आबा हूँ, चाहे उनके बाप दादे क्यों ना हो, और अपना उनके औलादे ही क्यों ना हो, अखवान हूँ उनके भाई वाले भाई क्यों ना हो, और आशीरत हूँ उनके कबीले कुंबे खानदान के लोग ही क्यों ना हो, तो ये वो लोग हैं जिनसे अल्लाह राजी हो गया, जन्नत है उनके लिए अल्लाह ताला ने लिख दी, उनके दिल पर ईमान अल्लाह ताला ने लिख दिया। ये आप पढ़ सकते हैं, आयत में मौजूद है। तो फरमाया कि एक शख्स सिर्फ किस लिए जा रहा है? दूसरी बस्ती में, दूसरे शहर में किसी से मिलने। अल्लाह ताला ने उसके रास्ते में, जिस तरह कोई घात लगा के नहीं बैठता किसी को, किसी के जो है कत्ल करने के लिए साथ बैठ जाते हैं, किसी की जासूसी करने के लिए, कि वो उस रास्ते से जा रहे हैं वहां पहले ही जो है बैठ जाना। तो इनको भेजा था अब एक फरिश्ते को अल्लाह ताला ने इंसानी शक्ल में, कि वहां बैठ जाना, वो उस रास्ते से जाएगा। और उससे क्या कहना, उस फरिश्ता उससे कहने लगा कि कहाँ जा रहे हो तुम, क्यों जा रहे हो, कहाँ जा रहे हो, आई ना तुरीद, कहा उरीद वन ली फिर या फिलहाल बस्ती या शहर में मेरा एक दीनी भाई दोस्त रहता है, अच्छा जो है दीनी इंसान है, मैं उसके पास जा रहा हूँ। फार हल्ला का आलही मिन्न, क्या उसने तुझे कोई एहसान किया है, तो वो आलही
एहसान है, कोई कर्जा है, कोई बदला है, किस लिए जा रहा है, कोई बदला चुकाने जा रहा है। फालला इस वजह से नहीं जा रहा, यानी जो भी कोई उजर हो सकता है किसी इंसान का वो नहीं है, मैं इस वजह से किसी लालच की वजह से नहीं जा रहा दुनियावी। ला गैरा अन्नी अहबबतु फिल्लाहि तआला, सिर्फ इस वजह से जा रहा हूँ मैं अल्लाह की रजा के लिए उससे मोहब्बत करता हूँ। तो इतना अजीम अमल है, तो अल्लाह ताला जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नी, कि वो फरिश्ता खुद कहता है कि इन्नी रसूलुल्लाहि इलैका, मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ पैगंबर हूँ, यानी फरिश्ता हूँ, तुम्हारे पास आई हूँ। अल्लाह कद अहब्बक कमा अहबबतहु फी, अल्लाह ताला तुझसे मोहब्बत करता है जिस तरह तू उससे मोहब्बत करता है। तो अल्लाह की मोहब्बत पाने के लिए जरूरी है, जिस तरह अल्लाह की मोहब्बत पाने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करना जरूरी है, आपकी इताअत करना। बोले इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह, कहो अगर तुम अल्लाह ताला के महबूब बनना चाहते हो, उसकी मोहब्बत चाहते हो, तो मुझ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो, अल्लाह तुमसे खुद मोहब्बत करेगा। इसी तरह अल्लाह की मोहब्बत पाने का एक सबब यह है कि अल्लाह की रजा के लिए किसी नेक मोमिन मुसलमान से आप मोहब्बत करते हैं कि वो अल्लाह ताला का फरमानदार है, इसका ना फरमान नहीं है, तो अल्लाह ताला फिर आपसे मोहब्बत करेगा। इसी तरह उन्हीं से रिवायत है फरमाया मन आदा मरीदन, जो किसी मरीज की इयादत के लिए गया, कोई बीमार है उसके बाद पूछने के लिए गया, औजार आकन लहू फिल्लाह, या अल्लाह की रजा के लिए कोई भाई है उसका मुसलमान मोमिन उसके पास वो गया, नादा हूं मुनादिन, तो पुकारने वाला पुकारता है, बेन तिबता वताबा ममशा का, कि तू बहुत खूब रहा, तू बहुत अच्छा रहा, और तेरे चलना भी बड़ा बाबरकत है, तो खुद भी बरकत वाला है, तूने जो काम किया तेरा चलना भी बड़ा बाबरकत है। वो तबा वाता मिन जन्नति मंजिला, सुभान अल्लाह, और अल्लाह ने जन्नत में तेरे लिए मंजिल लिख दी, कितना अजीम ये काम। ये सुनन तिर्मिजी की रिवायत है। तो शेख इब्न बाज रहमहुल्लाह इस पर मुख्तसर सी जो है तालीक करते हुए फरमाते हैं, ये तीनों हदीस जो है ये इस बात की फजीलत जिक्र करती है कि अल्लाह की रजा के लिए भाइयों से मिलना, मुसलमानों मोमिनों से मिलना, आपस में उनसे मोहब्बत करना, ये कितना अफजल अमल है और कितना जरूरी है। इससे जो है आपस में मोहब्बत में भी इजाफा होगा, ईमान में भी, उनकी दुआएं आपस में एक दूसरे को मिलेंगी। इसी तरीके से बाद ऐसी जगहें हैं जो बरकत वाली होती है, मस्जिद नबवी है, मस्जिद हराम है वगैरह, वहां पर जाना सुन्नत से साबित है, तो इंसान को वो फजाइल और बरकात मिलते हैं। इसी तरह ऐसे इंसानों से मिलने से भी इंसान को फजाइल और बरकात मिलते हैं कि जो अच्छे लोग हैं, जो अच्छे लोग हैं, मुत्तकी, अल्लाह ताला से डरने वाले लोग हैं, अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, नाफरमान नहीं है। एक तो मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा जिक्र किया जिसकी मैंने आपको तफसील बता दी। इससे यही मकसूद है, शेख फरमाते हैं कि इल्म हासिल करने के लिए सफर करना, किसी ऐसे के पास जाना जिसको आपसे ज्यादा इल्म है किसी चीज का, ताकि आप उससे कोई फायदा हासिल करें, उसके ऊपर अमल करें जिस तरह वो भी अमल करता है, इसके लिए अपने आप को तैयार रखना, इसके लिए मुश्किलें बर्दाश्त करना। तो इन आयतों को सुनकर इसी तरह किस्से कहानी की तरह नहीं गुजर जाते थे सहाबा किराम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो फिर इस पर अमल करते हैं। एक एक हदीस के लिए जो कोई मदीना से मिस्र चले जाता, कोई शाम चले जाता, सिर्फ एक हदीस मालूम करने के लिए, इसके फजाइल जानते हुए कि कितने जो रहला यानी सफर करना तलब के लिए उसके कितने फजाइल है। और जो दूसरी आयत आपने सुनी कि नेक लोगों के साथ अपने आप को जोड़े रखो, सबर करो, बिठाए रखो, जो अल्लाह ताला की सिर्फ रजा चाहते हैं, वला तअदु अइनाका अनहुम, तुम्हारी आंखें इन्हें छोड़ के किसी दूसरे लोगों की तरह जो दुनिया की दौड़ में आगे भाग रहे हैं कि दुनिया वाला है, माल वाला है, पैसे वाला है, उसके लालच में तो सब पीछे लग जाते हैं, उसके आगे पीछे उसकी चापलूसी में कि हमें भी कुछ मिलेगा या उससे कुछ फायदा हासिल करेंगे, लेकिन उनको छोड़ के जो अल्लाह की इबादत गुजार हैं, जो नेक बनते हैं, परहेजगार हैं, उनके साथ उठने बैठने से तुम्हें फायदा होगा। ये अल्लाह ताला किसको कह रहे हैं? अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो हमें तो और ज्यादा ये करना चाहिए, आपकी तरफ तो लोग बल्कि चल के जाएं जिनको फायदा मिले। आपको कहा जा रहा है कि ऐसे लोगों के पास बैठो, इनको छोड़ के दूसरे लोगों की तरफ ना देखना, क्योंकि नेक लोगों की चेक फरमाते हैं, उनकी अगर आप सोहबत इख्तियार करेंगे तो आपके ऊपर असरअंदाज होगी, आप भी नेक अमाल करना चाहेंगे और गुनाहों से बचेंगे जिस तरह वो लोग बचते हैं, और बुरे लोगों के साथ बैठेंगे तो आप भी उनकी बुराई में मुलव्वस हो जाएंगे, आप पर भी कुछ ना कुछ उसका असर होता रहेगा, जिससे मुतालिक आगे एक हदीस आने वाली है। क्योंकि ये हदीस जो है इनके माने बिल्कुल वाज़ह हैं, जिसकी कोई ज्यादा तशरीह की जरूरत है भी नहीं, और इसमें अजीम फजाइल जिक्र किए गए हैं इन ताल्लुक से कि अल्लाह की रजा के लिए इल्म हासिल करने के लिए निकलना, अल्लाह की रजा के लिए एक दूसरे से मिलना। अगर इल्म
के लिए ना भी जाए, किसी एक नेक बंदे से मैं मिलने जा रहा हूँ, तो ये भी अजर व फजीलत अल्लाह सबर, जरूरत जरूरी तो नहीं है हर एक को बहुत ज्यादा इल्म जिसके पास आप जाए। वैसे ही एक नेक परहेजगार आदमी है, अल्लाह की इबादत करता है, गुनाह से बचता है, तो आप उसके पास जाते हैं अल्लाह की रजा के लिए, ये भी नेकी का अमल है। और ये बहुत अहम हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसाल के जरिए बताते हैं। अल्लाह ताला भी कुरान में कई मिसालें जिक्र करता है ताकि लोगों के जहन के करीब आए बात और वो समझ सकें, ताकि रोजमर्रा जिंदगी में जो चीजें आप इस्तेमाल करते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, उन्हीं के ऊपर मिसाल फिट करके आपको बताई जाए तो ज्यादा आसानी से समझ में आता है आम लोगों को। तो फरमाया अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नमा मसलुल जलीस सालिही वसू आमिल मिस्की व नाफिकुल ज़िकीर, कि एक अच्छा इंसान जो होता है उसकी सोहबत, उसकी दोस्ती, उसके पास उठना बैठना उसकी मिसाल, और एक बुरा इंसान जो होता है उसके पास उठना बैठना, आना जाना, उसकी सोहबत की मिसाल कैसी है, जैसे एक कोई खुशबू इतर फरोश होता है, कोई बखूर पे खुशबू इतर फरोश होता है, मुश्क देता है, खुशबू देता है, उसकी सोहबत, और जो एक लोहे का काम करता है, ईंधन में भट्टी में जो है लोहा डालता है, और वो जो है कालक भी लगती है, धुआं भी आता है, बदबू भी फैलती है, इनकी मिसाल ऐसी है। किस तरीके से जो हामिलुल मिस्क है, जो खुशबू वाला है, इम्मा इन युहदिया का, या तो तुम उससे खरीद लोगे, या तो वो यहदिया का यानी तुम्हें तोहफा देगा, यहदिया का यानी तुम्हें तोहफा देगा, खुद ही अपनी तरफ से तोहफा नहीं भी देता, वह इम्मा दफ्ता अमीन, या तो उससे खुशबू खरीद लेगा, ये भी नहीं होता। अगर ये दोनों चीजें नहीं होती वरना आखिरी सूरत तो ये अंतजीद अमीन हो रही, हम तो ये होता है कम अज कम अच्छी खुशबू उससे आती रहेगी, तो नेक आदमी की मिसाल ये नहीं, या फायदा उठा लोगे पूरा, या कम अज कम बुराई से बचे रहोगे उसके पास बैठ के, कुछ ना कुछ फायदा तो होगा, उसके अखलाक से सीखोगे। और जो नाफिकुल कीर है, जो भट्टी में रोकता है, और जो है लोहार है और लोहे का काम करता है, इन चीजों का आग में बैठकर काम करता है, इम्मा युहरिकुक, यहाँ तो तुम्हारे कपड़े जला देगा, यानी अपने साथ पूरा ही बुरा कर देगा और तुम्हें खराब कर देगा, तुम्हारे अखलाक, अकीदा, ईमान, इबादत, सब चीजें। अगर ये ना भी करे, अंतजीद अमीन हूँ रिहन मुनसिनतन या खबीतन, दोनों रिवायत है, उससे गंदी बदबू आती रहेगी, सड़ांग आती रहेगी तुम्हें। तो अगर बुरे के साथ इंसान खुद भी बुरा हो जाता है, ना भी करे कर रहा हो, तो ये बदनामी काफी है, लोग देखेंगे कि ये भी बुरा आदमी है जो उसके साथ बैठा होता है, जो मोहल्ले में बदनाम है, खराब है। तो उसके कितनी बेहतरीन मिसाल के जरिए से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात समझाई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इस बात की तमन्ना करते थे, जैसे जिब्राइल अलैहि सलाम से कहते हैं कि मा यमनउका अन तज़ूरुना अक्सरा मिम्मा तज़ूरुना, क्या वजह है कि आप हमारे पास मिलने जब आते हैं जिब्राइल अलैहि सलाम, उससे ज्यादा नहीं आ सकते, हमें अच्छा लगता है आपसे मिलना, जो फरिश्ते जिब्राइल अलैहि सलाम वही लेकर आते हैं, ज्यादा क्यों नहीं आते? तो फिर आयत नाजिल हुई कि वमा नतनज़्ज़लु इल्ला बिअम्रि रब्बिका, हम तुम्हारे रब के हुक्म के सिवा नहीं उतरते, फरिश्ते अपनी मर्जी से नहीं उतर सकते, तो फिर ये आयत नाजिल हो गई। इससे ये साबित हुआ कि आप ये पसंद करते थे कि मैं नेक लोगों जिस तरह जिब्राइल अलैहि सलाम है, चाहे वो इंसान ना भी हो, फरिश्ते उससे मिलने की आरजू करते हैं, तमन्ना करते हैं, तो ये हदीस से साबित हुआ। इसी तरीके से अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तुसाहिब इल्ला मुमिना, अपना साथी, अपना राजदार, अपना करीबी सिवाय सच्चे पक्के मोमिन के किसी को ना बनाना। वला याकुल ताआमक इल्ला तकीयुन, तेरा खाना ना खाए मगर जो नेक परहेजगार मुत्तकी लोग होते हैं। इसकी तशरीह में फरमाते हैं शेख नवाज़ रहमतुल्लाह कि इसका मतलब ये नहीं कि किसी कोई नेक मुत्तकी परहेजगार नहीं है तो उसकी मेहमान नवाजी नहीं कर सकते, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया कि मन काना युमिनु बिललाहि वल यौमिल आखिर फल युकरिम दैफहु, जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखता है वो अपने मेहमान की मेहमान नवाजी करे, तो वो चाहे काफिर क्यों ना हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यहूदियों की दावत में चले जाते थे और उनको भी दावत देते थे, तो ये ज़ियाफ़त अलग चीज है। लेकिन वला याकुलु ताआमका इल्ला तकीउन का मतलब है कि जो हमने वाला हम प्याला जिसे कहते हैं, उठना बैठना, दोस्ती, खाना पीना, दावतें वगैरह उसी के साथ है, उसका सोहबत पूरी की पूरी, वो एक अलग चीज होती है, और कोई आपका मेहमान आ गया उसकी मेहमान आती अलग चीज होती है। तो ये इसका मतलब है कि उसके साथ इस तरीके का मामला ना हो, आपका दोस्ती यारी का और खाना पीना और दावतें और घूमना फिरना ये सारी चीजें जो करता है किसी के साथ इनका, वो मुत्तकी अच्छे लोगों को बनाओ, ना कि फासिक फाजिर बुरे या बदअकीदा लोगों को, बिदअतियों को।
کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی فرمان ہے, ابو ہریرہ سے روایت ہے, اس کے بعد جو حدیث لائے ہیں امام نووی, الرجل علی دین خلیلہ, انسان اپنے دوست یار کے دین کے اوپر ہوتا ہے. نہیں بھائی میرا کوئی اور دین ہے, وہ غلط دین پہ چلتا ہے, بدعت پہ میں تو نہیں چلتا ہوں, ایسا نہیں ہے. بلکہ فرمایا اپنے دوست کے ہی دین پر آخر کار آ جاتا ہے اور کچھ نہ کچھ اثر ہوتا ہے. تو تمہیں چاہیے فلینظر, اچھی طرح دیکھ لو, فلینظر احدکم, تم میں سے ہر کوئی دیکھے, میں یو خالل, کسے وہ دوست بناتا ہے, دوستی یاری رکھتا ہے اپنی. تو انسان اپنے دوستوں کے دین پہ ہوتا ہے, جس طرح سلف صالحین رحمت اللہ علیہم وہ دیکھتے تھے فلاں بدعتیوں کے ساتھ گھومتا ہے, غلط لوگوں کے ساتھ گھومتا ہے, تو وہ اس پہ وہی حکم لگا دیتے تھے. اگر تم اچھے صحیح ہوتے تو وہ تمہیں برداشت نہ کرتے, نہ تم ان کے ساتھ گھوم رہے ہوتے. قبل تم نے مداینت اپنائی ہے, دین کی صحیح بات وہاں کرتے نہیں, جس کی وجہ سے انہوں نے برداشت کیا ہوا ہے, تم نے انہیں برداشت کیا ہوا ہے. اور ایک اور حدیث میں فرمایا, المرء مع من احب, صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے, انسان اسی کے ساتھ ہوگا قیامت میں جس سے وہ محبت کرتا ہے. تو آپ دیکھ لیں دنیا میں آپ کس سے محبت کرتے ہیں, صرف دنیا داروں سے یا دین سے دور لوگوں سے یا دین والوں سے, مومنوں سے, چاہے وہ آپ کے اسٹیٹس میں کم ہو, غریب ہو, مسکین ہو, لیکن وہ دین والے ہیں, وہ زیادہ آپ کے قریبی ہونے چاہیے دوسرے بندے کے بہ نسبت, چاہے دنیاوی طور پہ وہ کتنا ہی اسٹیٹس میں بڑا ہو یا آپ کو فائدہ پہنچاتا. یہاں تک ایک صحابی نے یہ بات سنی تو انہوں نے پوچھا کہ الرجل یحب القوم ولما يلحق بهم, ایک شخص محبت تو کرتا ہے کسی لوگوں سے, اچھے لوگوں سے, لیکن ان تک پہنچا نہیں, یعنی ان سے ملا نہیں, یا ان کے درجے جیسا نہیں ہے, ان جیسے اچھے اعمال نہیں کرتا, گناہوں سے بچ نہیں سکتا, وہ تو نیک لوگ ہیں, مجھے پسند ہیں, وہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ کرام, نیک صالحین, شہداء سب پسند ہیں, اور ہم چاہتے ہیں ان جیسا بن جائے, نہیں بن سکتے ہیں, گناہوں میں پڑے ہوتے ہیں, اتنی زیادہ عبادتیں نہیں کر سکتے. تو پھر بھی فرمایا المرء مع من احب, انسان اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہے. جس طرح ایک اور آگے روایت آئے گی کہ صحابی نے عرض کی کہ میں زیادہ نماز روزے وغیرہ میں نہیں کر سکتا ہوں, یعنی نفلی میں نہیں پڑھ سکتا, فرض ادا کرتا ہوں صرف, زیادہ عبادتیں نہیں, زیادہ پرہیزگاری نہیں, لیکن میں پتا ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں, ابو بکر اور عمر سے محبت کرتا ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ انسان اسی کے ساتھ ہوگا جس سے محبت کرتا ہے, چاہے کمی کوتا ہی کیوں نہ ہو اس کے اندر, اللہ تعالیٰ جو ہے اس محبت کی وجہ سے اس کو یہ فضائل اور درجات دیتا ہے. انس بن مالک رضی اللہ فرماتے ہیں کہ مسلمان جتنے تھے یہ حدیث سن کے اتنے خوش ہو گئے. کیوں خوش ہو گئے؟ کیونکہ ان سب کو محبت کس سے تھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اگرچہ ہم کے اعمال ایسے نہیں تھے تو سب خوش ہو گئے کہ ہم انہی کے ساتھ ہوں گے, اگرچہ ہمارے اعمال ان کے درجے کے نہیں ہیں. تو یہ حدیث کہا کہ ہمیں سب سے زیادہ, ما فرح المسلمون بشیئن بعد الاسلام, اسلام تو سب سے بڑی نعمت ہے, اسلام لانے کے بعد سب سے زیادہ خوشی انس بن مالک رضی اللہ فرماتے ہیں صحابہ اور مسلمان جتنے تھے سب کو کس چیز سے ہوئی؟ اس حدیث سے ہوئی کہ انسان جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ ہوگا. اور ہم سب کس سے محبت کرتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, آپ کے صحابہ کرام سے, آپ کے اہل بیت سے, ازواج مطہرات سب سے. وہی حدیث یہاں پر دیکھو, ایک عربی آیا, اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی, مت الساعہ, قیامت کب ہوگی؟ بہت سارے لوگوں کو اس چیز کی پرابلم ہوتی ہے, فلاں چیز کب ہوگی, حالانکہ اصل کام کرنے کا یہ ہے کہ ما عادت لہا, تم نے اس کی تیاری کیا کی, یہ پر یہ اصل کام ہے تمہارے کرنے کا, وہ جب بھی آئے, آج آئے, کل آئے, جس طرح حدیث میں کہ جو مر گیا اس کی قیامت اسی وقت اسٹارٹ ہو گئی, حساب کتاب اسٹارٹ. تمہیں کیا ہے, موت تو کبھی بھی آ سکتی ہے, اس کے کب آنے سے تمہیں کوئی فائدہ ہے؟ فائدہ اس چیز نے کہ تم اس کی تیاری کر کے رکھو, آج کل کبھی بھی آئے تو میں اللہ کی رضا والے کام میں جو ہے فوت ہو جاؤں اور جنت میں جاؤں. تو ان صحابی نے یہ کہا کہ میں اتنے اعمال تو میرے نہیں ہیں, لیکن جو ہے میں اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں. تو فرمایا انت مع من احببت, تم انہی کے ساتھ ہوگے جس سے تو محبت کرتے ہو. اور یہ چیز جو ہے اپنے طور پر انسان, آپ کو دیکھتے ہوں گے کچھ لوگوں کے ساتھ آپ کا نبھا نہیں ہو سکتا, آپ کوشش کرتے ہیں کہ ان کے ساتھ دوستی یاری صحیح رکھیں, تعلقات وغیرہ, پھر بھی آپ کا معاملات آپس میں صحیح نہیں ہو رہے ہوتے ہیں آپ, اور بعض لوگوں سے دور رہتے رہنا چاہتے ہوں گے پھر بھی آپ نہیں رہ پا رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو ملنا جلنا ہے, جو دین کا تقاضا بنتا ہے اللہ کی رضا کے لیے ملنا, اور جو ہے اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی جہاد میں ان فضائل کو پانے کے لیے ملنا, اس کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الناس معادن کمعادن الذهب والفضه, لوگ جو ہیں وہ سونے اور چاندی کی جس طرح کانیں ہوتی ہیں, لوگ وہاں سے سونا اور چاندی نکالتے ہیں پہاڑوں کے اندر سے, لوگ بھی اسی طریقے سے ہوتے ہیں.
कि खयारुम फिल जाहिलिया खयारुम फिल इस्लाम इदा फकुहू, के जो जाहिलियत में अच्छे लोग थे इस्लाम से पहले वो अपनी यानी उनके तौर अतवार उनकी आदतें उनका जो सलूक है वो वैसे ही सही था, यानी रहम दिलाना और नरम सलूक और दूसरी जो अच्छी सिफतें होती हैं इस्लाम के अलावा भी वो ऐसे थे। तो वो इस्लाम के बाद भी वही लोग अपनी ये सिफतें तो उनके अंदर पहले मौजूद थी उस पर स्पेशल चीज और इस्लाम भी आ गई तो और ज्यादा उनकी ये चीजें निखर गई और खूबियां उनको मिल गई। तो फरमाया अगर वो दीन का इल्म हासिल करते हैं उस पर अमल करते हैं तो वो जाहिलियत में भी अच्छे थे, बड़ी शुजात वाला था, बड़े करम वाला था, बड़ी सखावत वाला था, फिर इस्लाम भी लेकर आ गया और वो अभी भी शुजात वाला है, करम और सखावत वाला है, तो उसको तो और ज्यादा दूसरों के मुकाबले में अजर सवाब मिला और वो आगे पहुंच गया जब उसने दीन सीखा और उसका अमल किया। आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत अहम बात जिक्र की जो मैं अभी कह रहा था कि अल अरवाहु जुनूद मुजन्नदा, जो रूहें हैं वो मुख्तलिफ ग्रोह हैं, जैसा कि जत्थे और लश्कर होते हैं, जिस तरह फौज के जत्थे होते हैं मुख्तलिफ बैरकों में बैठे हुए होते हैं, मुख्तलिफ जगहों पर उनके अड्डे बने होते हैं कि ये इधर ग्रोह वाले हैं 8, 10, 12, 15, 100 जितने ये इधर हैं, तो ये रूहें भी इसी तरीके से थी अल्लाह ताला के यहाँ। फमा तआरफा मिन्हा अतलफा, तो जो रूहें पैदा होने से पहले इंसानों के रूहें तो मौजूद थी, पहले ही अल्लाह ताला ने सब रूहों को निकाल के ऐद दिया था अलस्तु बिरब्बिकुम, मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, सबने कहा था तुम हमारा रब है, ऐसा नहीं कि बाद में जाकर पैदा होके फिर तुम लोग इनकार करने लगना, अल्लाह ताला ने उधर भी उज्जत तमाम किए। तो जो आलम अरवाह था उधर भी जो है रूहें सब जमा थी और मिली होती थी, तो जो वहां पर मिली होती थी वो दुनिया में भी उनके दिल उनके मिजाज उनका उठना बैठना उनकी बातें मिलती हैं। आप देखते हैं नहीं है कि दो लोग एक मुआफिक तबीयत वाले होते हैं, शोहर भी यूं या उसके अलावा दोस्त यार वगैरह वो एक ही मशगला है कि चीजें तो पसंद करते हैं दूसरे की सोबत एक जगह उठना बैठना वगैरह, और जो बाज लोग आपको ऐसे मिलते हैं वमा तनाक और अमीना तलाफा, जो वहां पर भी एक दूसरे जुदा थी, दूसरे वाले हिस्से की थी, उस हिस्से की थी, आपस में नहीं मिली हुई थी, तो दुनिया में भी जो है कोशिश करके भी वो आपस में नहीं मिल पाते हैं। तो हमारे ईमान और जो हम इल्म हासिल करते हैं इल्म नाफे और उस पर अमल करते हैं उसका तकाजा है कि जो मोमिनीन हैं जो सुन्नत पर अमल करते हैं उनसे हम मोहब्बत करें। ये तो वो रूहें हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने तौफीक दी है कि वो दुनिया और आखिरत में सआदत मंदी पाने वाले हैं, तो ऐसे लोगों से क्यों दूर रहा जाए, इसके लिए चाहे हमें सफर ही क्यों ना करना पड़े हम सफर करें। आखिर में जिक्र की हदीस के मस्जिद कुबा, आप जानते हैं मस्जिद कुबा किसे मालूम है कहाँ पर है, मदीना में है। तो मस्जिद नबवी से मस्जिद कुबा का फासला आपने देखा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हफ्ते में एक या दो मरतबा जरूर जाते थे, और कुबा वालों की तारीफ अल्लाह ताला ने कुरान में जिक्र की कि ये लोग पाक रहना पसंद करते हैं कुबा में रहने वाले जो है, तो मस्जिद उन्होंने बनाई अल्लाह की रजा पर कायम की, इसकी जिद में फिर मुनाफिकों ने मस्जिद बनाई थी मस्जिद ज़िरार, जिसकी कोई नेक नीयत ही मकसद नहीं था, ताकि उसकी शान घटाई जाए और साजिशें की जाए गड्ढा बना लिया जाए, तो अल्लाह ताला ने उस मस्जिद को गिरा देने का हुक्म दिया जो मस्जिद ज़िरार मस्जिद कुबा वालों से मुतनफ़िर करने के लिए बनाई थी। तो मस्जिद बना देना भी काफी नहीं है अगर वो तफरकबाजी और जो है इस्लाम को गिराने या उसकी तालीमात के खिलाफ बातों पर मबनी हो मुसलमानों ने सफर का बचाने के लिए, वो अच्छी चीज नहीं है। तो मस्जिद ज़िरार को अल्लाह ताला ने मना कर दिया, वहां आप खड़े भी ना हो ना नमाज पढ़े, ये लोग ज्यादा लायक हैं मस्जिद कुबा जो पाक रहना पसंद करते हैं जो मोमिनीन हैं जिसकी पहले ही बुनियाद तकवा पे रखी गई है, आप वहां जाएं। तो आप सल्लम बाकायदगी से सफर करके जाते हैं और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा जो है वो नबी सल्लम के बाद वो भी इस पर सुन्नत पर अमल करते हैं, आप चल के जाते हैं। इससे क्या मालूम हुआ कि नेक लोगों की मस्जिद हो कोई उनका इस्लामी इदारा हो या नेक लोग कहीं जमा होते हो वहां आप जाएं, चाहे वो आपके इलाके में हो थोड़ा दूर हो दूसरे इलाके शहर में, इस पर आपको अजर सवाब मिलेगा और ये आपके इस्लाम और ईमान में से है। क्योंकि अल्लाह तबारक ताला फरमाता है वजबत महब्बती लिल मुतहाबीन फिया, मेरी मोहब्बत वाजिब हो गई है उन लोगों के लिए जो सिर्फ मेरी रजा के लिए आपस में मोहब्बत करते हैं, वल मुतजालिसीन फिया और मेरे लिए ही बैठते हैं एक दूसरे के साथ, ये भी फरमाया वल मुतजावीरीन फिया और मेरे लिए ही एक दूसरे से मिलने के लिए जाते हैं, ये तीनों चीजें इसमें जिक्र की। वल मुतबादिलीन फिया, मुतबादिलीन का मतलब है यानी माल तक लुटाते हैं एक दूसरे पे, खिदमत करते हैं, जिसको जरूरत है उसको दे देता है, उसको जरूरत है उसको दे देता है, अपने ऊपर दूसरों को तरजीह देते हैं, जिस तरह अंसार का जो सुरून आला अनफुसिम व लौकान अभी खसासा, मुहाजरीन और अंसार सहाबा किराम एक दूसरे के लिए कुर्बानियां देते थे, चाहे खुद जरूरत हो अपने भाई के लिए वही चीज पसंद करते जो अपने लिए, तो उसके लिए कुछ लुटाना ही क्यों ना पड़े, खर्च क्यों ना करना पड़े, वक्त पैसा दूसरी चीजें तवानाइयां सहूलियात आपको कुछ आती हैं कुछ चीजें
कुछ हुनर आपको आता है जो आप उसको इस्तेमाल करके किसी को फायदा पहुंचा सकते हैं मोमिन भाई का, तो आप कर सकते हैं कोई रेफरेंस, कोई नेकी की सिफारिश करना, ये सारी चीजें इसमें शामिल हैं। और सबसे ज्यादा आपके कौन से कौन हकदार हैं? आपके रिश्तेदार। रिश्तेदार जितने करीब हैं उतने ज्यादा हकदार हैं। लोग दूर वालों को करीब कर रहे होते हैं, करीब वालों को दूर कर रहे होते हैं, सोशल मीडिया पे बैठे होते हैं, अम्मा पापा का पता नहीं है उसे, बहन भाइयों की खबर नहीं है, और वो पता नहीं अमेरिका में फलाने से बात कर रहा है, उसके लिए सब कुछ करने को तैयार है, हालांकि बराबर में जो बैठे हैं उनके ना वो पूछता है ना देखता है। ये इसके फितनों से फितना है। तो आप दीनी भाई, दीन की वजह से सिर्फ किसी से मोहब्बत है दीनी बहनों को, दीनी भाइयों को, वो भी एक अजीम है। और अगर कोई रिश्तेदार हो तो आपको डबल उसका अजर मिलेगा, खर्च करने का भी और उसको वक्त देने का भी, उससे मिलने जुलने का भी। इसी तरीके से जो इल्म के लिए सफर करना है उसके तो अलग ही फजाइल हैं, जिसको शुमार नहीं किया जा सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशहूर हदीस, मन सलका तरीकन यल्तमिसु फी इल्मा सहलल्लाहु लहु तरीकन इलल जन्ना, ये मशहूर और मारूफ हदीस है कि जो तलब इल्म के लिए किसी राह पे निकला सफर करते हुए, अल्लाह ताला जन्नत का रास्ता उसके लिए आसान कर देता है, क्योंकि वो इल्म क्या है, वो जन्नत में ले जाने वाला है, गोया कि वो जन्नत के रास्ते पे चल रहा है और आखिरकार वहां पर पहुंच कर ही वो जो है दम लेगा। चुनाचा ये जो एक अजीम हदीस है जिसमें कई सारी बातें एक साथ आ गई हैं, फरमाया मन सलका तरीकन यब्तगी इल्मा, जो किसी ऐसी राह पे चला कि वो इल्म हासिल, जब इल्म कुरान और सुन्नत में इल्म का जिक्र आता है इसका ये मतलब नहीं होता है सर लोग साइंस टेक्नोलॉजी वगैरह वो भी दुनियावी तरक्की के लिए इंसान हासिल करे, मना नहीं है, लेकिन इधर मुराद होती है जो वही का इल्म होता है, जो किताब और सुन्नत का इल्म होता है। तो सहल अल्लाह लहु तरीकन इलल जन्ना, अल्लाह ताला जन्नत का रास्ता आसान कर देता है। व इन्नल मलाइकत लतवउ अजनिहतह लितालिबिल इल्म रिदम बिमा यस्मउ, और फरिश्ते अल्लाह ताला के पाक फरिश्ते जो अल्लाह की नाफरमानी भी नहीं करते हैं, ला यासूना, अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते, जो भी अल्लाह ताला हुक्म करता है वो यफअलूना मा युमरून, जो अल्लाह हुक्म देता है वही करते हैं, उनके अंदर ये मादा ही अल्लाह ने नहीं रखा कि वो अल्लाह की नाफरमानी ना कर सकें। वो तो इंसानों के अंदर है, खैर शर दोनों उसको दिखा दिया है, वो चाहे तो जहन्नम अपने लिए मुंतखब करें या जन्नत नेकी और बदी का जो मादा है उसके अंदर है। तो इतनी पाक और मासूम अल्लाह ताला की फरमादार मखलूक वो हम जैसे इंसानों के लिए जो तलब इल्म के लिए निकले अपने पर बिछा देते हैं, छोटे मोटे सफर और तकालीफ वगैरह का जिक्र करते हैं कि हम कैसे आए या क्या परेशानी वगैरह, फरिश्ते जिसके राहों में पर बिछाए इससे ज्यादा अजीम कोई सफर हो सकता है? क्या जो है हवाई सफर, क्या जो है समुद्री सफर, क्या जो है जमीनी सफर, फरिश्ते उसके राहों में जो है पर बिछाते हैं। वह इन आलिमा लयस्तगफिरु लहु मन फिस समावाती व मन फिल अर्ध, और एक जो आलिम होता है आपने जो इल्म हासिल किया है उसके लिए जमीन और आसमान में जितनी मखलूक है सब जो है बख्शिश की दुआ करते हैं। हम तो यही चाहते हैं, हम इसीलिए परेशान हैं कि हमारे गुनाहों की बख्शिश कैसे हो, हम गुनहगार हैं, हम सियाकार हैं, हम रोते हैं, धोते हैं, वाह करते हैं, कमी होता है, ये तो हमारे गुनाह बख्श दिए जाए हम ये चाहते हैं और अल्लाह की जन्नत हमें मिले। तो जमीन और आसमान की सब मखलूक है आपके लिए बख्शिश की दुआएं करें, और क्या चाहिए आप इसके लिए, क्या जरूरी है आप तलब इल्म के लिए निकलें फिर उसके ऊपर अमल करें। हत्तल फिल मा, यहाँ तक के जो मछलियां पानी में होती हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया वो भी उसके लिए जो है बख्शिश की दुआएं करती हैं। वफ़ज़लुल आलिम अलल आबिद, और एक आलिम की फजीलत एक आबिद पे, जो सिर्फ इबादत गुजार हैं, जैसे इबादत गुजार होते हैं लोग नहीं दरवेश है सिर्फ इबादतें करते हैं लेकिन उसको इल्म नहीं है, एक आलिम की फजीलत, आलिम तो उससे ज्यादा अच्छे तरीके से इबादत करने वाला होता है सुन्नत के मुताबिक, उसकी फजीलत एक आम इबादत गुजार पे कैसी है? कफ़ज़लुल क़मरी अला सा'इरिल कवाकिब, जैसा कि चांद की फजीलत है सारे सितारों पे, कितना चमकता धमकता बड़ा वो नुमाया नजर आता है, सितारे तो आस पास होते हैं छोटे से। वह इन्नल उलमा वरसतुल अंबिया, और जो उलमा है वो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के वारिस हैं, क्योंकि अंबिया किराम धर्म और दिनार छोड़ के नहीं जाते थे अपने पीछे बल्कि इल्म छोड़ के जाते थे, और जिसने वो इल्म लिया तो अखदा बिहब निर्वाह के उसने बहुत बड़ा उस जायदाद में से दे सके हिस्सा ले लिया। मैंने जो है किसी सिर्फ वो इबादत करता है, किसी को जो है इल्म मालूम है इल्म नाफे जिसके ऊपर अमल करता है और लोगों को बतलाता है, तो गोया कि उसने जायदाद का बहुत बड़ा हिस्सा ले लिया अंबिया किराम की अलैहिस्सलाम की, और वो यही इल्म छोड़कर जाते थे। इसके लिए फिर इंसान को सकन बर्दाश्त करनी पड़े, सफर करना पड़े, और जो है मुख्तलिफ तान और तशनी और ये सब चीजें उसको सहनी पड़े, वो सहता है उसके ऊपर अमल करता है, जब अमल करता है तो फिर दूसरे को बताता है, क्योंकि निजात पाने वाले कौन है जिस तरह अल्लाह ताला फरमाता है
सूरह अल असर में कसम खा के वला असर इन्नल इंसान लफी खुसर के जमाने की कसम, तमाम इंसान जो है खसारे में है, नुकसान में है, सिवाय किन लोगों के, इल्ला लदीना आमनू, लेकिन जो लोग ईमान लाए वो बचे हुए हैं। ईमान कैसे मालूम चलेगा, बैठे बैठे तो आपको मालूम नहीं चलेगा जब तक इल्म हासिल नहीं करेंगे। ईमान की तारीफ क्या है, उसके अरकान क्या है, जब तक मालूम नहीं होगा तब आप ला नहीं सकेंगे। किताब सुन्नत को पढ़ेंगे, वो आमिल उस सवालियात, फिर उस पर अमल भी करें। अगर आप सिर्फ जो है पढ़ते हैं उस पर अमल नहीं करते तो आपके ऊपर तो डबल वबाल है यहूदियों की तरह, कि जो जानते बूझते अमल नहीं करते थे, एक आलिम उस पर अमल नहीं करे उसके हुज्जत तमाम है अल्लाह की तरफ से, औरों से पहले कि जिसको मालूम नहीं था इसको पकड़ा जाएगा, तुझे तो मालूम था तूने अमल क्यों नहीं किया, तो उस पर अमल भी करना है, फिर लोगों को इसकी तरफ बुलाना है। आपका अपना अमल नहीं हो लोगों को बुलाएं, ये अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है। कबूर मक्तन इंदल्लाहि तक़ूलू मा ला तफ़अलून, अल्लाह ताला को ये बहुत ही गैज़ व गज़ब गुस्सा दिलाने वाली बात है कि तुम कहते हो लेकिन उस पर अमल नहीं करते। किताब, क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो खुद नहीं करते, तुम तो किताब ही पढ़ते हो। क़यामत के दिन आज़ाब हो रहा होगा, उसकी आंतड़ियां बाहर निकली होंगी और जिस तरह गधा या कोई जानवर चक्की के गिर घूमता है उस तरह घूम रहा होगा, लोग कहेंगे तू तो नेक इंसान था, हमें नेकी का हुक्म करता था, बुराई से रोकता था, तेरा ये क्यों हाल है, कहा मैं तुम्हें कहता था और खुद नेक अमल नहीं करता था, तुम्हें रोकता था बुराइयों से, खुद भी बुराइयां करता था। तो ये ज्यादा खतरनाक बात है। तो इल्म हासिल करना है, उस पर अमल करना है, फिर लोगों को भी पहुंचाना है। लेकिन जब आप ये काम करेंगे तो जाहिर सी बात है वो आपके लिए फूलों की सेज नहीं बिछाएंगे, आपका इस्तकबाल नहीं करेंगे, आपको बुरे बुरे ताने सुनने को मिलेंगे। अंबिया इकराम जो लोगों की भलाई चाहने वाली इतनी अजीम हस्तियां थी, उनको साहिर मजनून दीवाना क्या कुछ कहते थे, कत्ल तक कर दिया करते थे। तो आप भी अगर इसी रास्ते पे चलेंगे तो आपको तकलीफें होंगी अपनों की तरफ से, परायों की तरफ से। तो फरमाया वतवास बिल हक वतवास बिल सबर, जब दूसरों को भी आपने की का वतवास बिल हक का मतलब है यानी जो सीखा है दूसरों को सिखाया, फिर इस राह में जो तकलीफें आएंगी आपको, उस तकलीफ में से एक तकलीफ ये भी है कि इल्म हासिल करने के लिए सफर करना, तो फिर सबर करना, नेक लोगों से मिलने के लिए जाना जिससे आपको कुछ इल्म मिले, उससे इस्तफादा हासिल करना, फिर अपनी बस्ती में जाके लोगों को डराना। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये तरीका जिक्र किया है कि मोमिनों के लिए ये हो नहीं सकता, लियन फॉर उका अफा के सारे निकल जाए। तो क्यों ना हुआ कि हर गुरोह में से, हर जो है कबीले में से, इलाके मोहल्ले में से कुछ लोग जाए, फिर वो इल्म हासिल करें, फिर अपने अपने खानदानों में जाके उनको सिखाएं, दीन की तालीम दे, डराने वाले बन जाए, अल्लाह की तरफ से खुशखबरी देने वाले बन जाए। तो वो तवास और सबर आखिर में जो फरमाया कि सबर की एक दूसरे को तलगीन करते हैं, भाई सबर करो, इस चीज पे सबर करो, इल्म हासिल करने में सबर करो, उस पर अमल करने में सबर करो, गुनाहों से बचने में सबर करो, इल्म पहुंचाने में सबर करो, और फिर जो लोगों की तरफ से तकलीफ पहुंचे उस पर ही सबर करो। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कुछ हमने सुना है उस पर अमल पैरा होने की तौफीक दे, अल्लाह की रजा के लिए एक दूसरे से मोहब्बत करने की तौफीक दे, इल्म में नाफे हासिल करके उस पर अमल पैरा होने की तौफीक दे।